क्यों रे आरामखोर, अपने बाप को मारता है साले, रुक तेरी तो। अरे ओ मोर, तू मुझ पे हाथ उठाता है, तुझे अभी बता दियो। अरे बाप रे बाप, मर गया रे, बचाओ बचाओ मुझे, बचाओ। बंटी छोड़ छोड़, पापा को छोड़। तुझे क्या हो गया यार? अरे अरे, मुझे क्यों मार रहा है यार? पागल हो गया क्या? मम्मी बचाओ मुझे, बचाओ। आज मैं किसी को नहीं छोड़ूंगी, पहले तो इस मूर्ख को धोऊंगी। मम्मी चलो जल्दी, इस हेलीकॉप्टर में बैठ जाते हैं। अबे पप्पू साले, अपने बाप को छोड़ के कहाँ जा रहा है? रुक।